इधर सामने वो घर भी वो ये हाँ ये ट्राई करते हैं बाइक बता रहा था बस और सारा कंप्लीट हो गया। यहाँ पे पौधे लगे हैं तो बाहर से पाइप होगा यहाँ पे करा देता नहीं। यहाँ पे इस तरह की तैयारी थी अच्छी सी बड़ी बना के ना इसमें पौधे शौधे लग जाएंगे। यहाँ पे सारे एरिया में पौधे लग जाएंगे। और इस दीवार का मेरा दिल था कि अगर इस तरह की बने प्लास्टर के बाद बड़ी मतलब थोड़ा सा कर्व में गुलाई में ना इसको भी थोड़ा गुलाई में क्या ख्याल है? एक जैसी सारी मंजिलें हो जाएंगी। मतलब फिर ये हो सकती है तो हो सकती है इसको भी ले आए इसके साथ जगह भी थोड़ी बढ़ जाएगी। हाँ मतलब वो तो हम एक्सटेंड कर सकते हैं। ये फिर उनसे पूछ लेते हैं ना चाचा हैं वो तो ये भी इसके साथ नहीं है। अगर ये भी कोई लाइन में आए ना जैसे वो यहाँ बैठने के लिए बहुत अच्छी है। सिर्फ थोड़ी सी आगे आ जाए ना तो अंदर आने जाने का रहता हो जाएगा। टेबल शेबल कुछ एक और बात है रसन एक और बात है अगर ये और आगे होगी ना तो नीचे ले रहा ना नीचे ले रहा होगा क्योंकि इसके पीछे होने से रोशनी ये फर्क पड़ेगा। इसके आगे आ जाने से नीचे आगे रुकेगी और नीचे